তীব্র দাবদাহ উপেক্ষা করেই ভোট প্রচারে তৃণমূল প্রার্থী তীব্র দাবদাহ আর তার মাঝেই চলছে বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের ভোট প্রচার সোমবার বর্ধমান দুর্গাপুর লোকসভা কেন্দ্রের তৃণমূল কংগ্রেসের প্রার্থী ভোট প্রচার সারলেন পূর্ব বর্ধমান জেলার মন্তেশ্বর ব্লকের মাঝের গ্রাম অঞ্চল পিপলন অঞ্চল ও জামুনা অঞ্চলে সন্ধ্যায় জামুনা অঞ্চলে ভোট প্রচার করে আজকের কর্মসূচি সমাপ্তি হবে বলে জানা যায় তৃণমূল কংগ্রেসের মনোনীত প্রার্থী কীর্তি আজাদকে সঙ্গে নিয়ে ব্লক নেতৃত্বর উদ্যোগে বিভিন্ন গ্রামে ভোট প্রচার করলেন তৃণমূল কংগ্রেসের কর্মী সমর্থকগণ সোমবার প্রচারের শুরুতেই মাঝের গ্রাম অঞ্চলের শিহি গ্রামে বাবা মহাদেবের মন্দিরে পুজো দিয়ে কর্মসূচি শুরু করেন প্রার্থী কীর্তি আজাদ প্রার্থীকে কাছে পেয়ে সমর্থকরা চন্দনের ফোটা ও ফুলের মালা দিয়ে বরণ করে নেন সাংবাদিকদের মুখোমুখি হয়ে তৃণমূল কংগ্রেসের প্রার্থী কীর্তি আজাদ বলেন ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী বলেছিলেন প্রত্যেকের অ্যাকাউন্টে পনেরো লাখ টাকা করে ঢুকে যাবে কিন্তু সেই টাকা অ্যাকাউন্টে ঢোকেনি তাদের মুখে সিএএ নিয়ে মানায় না পাশাপাশি বলেন পশ্চিম পশ্চিমবঙ্গ রাজ্য সরকার রেশনের মাধ্যমে ফ্রিতে চাল দিচ্ছে আর কেন্দ্র সরকার সেখানে গ্যাসের দাম বারোশো টাকা করেছে এই হচ্ছে কেন্দ্রের সরকারের নমুনা ব্যুরো রিপোর্ট আমাদের টিভি দাদা মিঠুন চক্রবর্তী ধাতিগ্রামে এসে বলছেন যে মুখ্যমন্ত্রী মিথ্যাবাদী এবং তিনি সিএ যে লাগু হবে এই সিএ লাগু হলে নাগরিকত্ব নষ্ট হবে की बोलिए मिथुन चक्रवर्ती को बोलिए एक्टिंग करने जाके ज़्यादा रहेगा यदि उनको राजनीति के बारे में कुछ मालूम है तो ये पता होगा कि दीदी का प्रकल्प बच्चा के जन्मने से लेकर के इंसान के अंतिम संस्कार तक का है नरेंद्र मोदी ने केवल झांसा दिया है झांसा के अलावा कुछ नहीं दिया और उसके साथ में जुमला दिया है बंगाल के लिए एक दिन का मीटिंग नहीं किया हमारी योजनाएं जो केंद्र सरकार थी उसमें पैसा नहीं दिया मनरेगा का पैसा नहीं दिया आवास का पैसा नहीं दिया वो व्यक्ति आकर ढोंग रचाता है घड़ियाल का आंसू बहाता है क्योंकि तो उसने बंगाल के हित के लिए एक दिन भी मीटिंग नहीं किया तो मिथुन चक्रवर्ती को जाके सिनेमा में करे यहाँ पर आकर तथ्यों के साथ बात करें जिसके पास तथ्य नहीं उसको बात करने का कोई अधिकार नहीं और दीदी ने जो केंद्र सरकार को करना चाहिए था वो दीदी ने राज्य सरकार की तरफ से किया है यह चुनाव केंद्र सरकार का है नरेंद्र मोदी का है नरेंद्र मोदी जवाब दे कि दो करोड़ नौकरी हर साल का कहा गया नरेंद्र मोदी जवाब दे कि काला धन विदेश से आना था वो कहाँ गया नरेंद्र मोदी जवाब दे कि पंद्रह पंद्रह लाख टका सबके बैंक अकाउंट में डालने वाला था वो कहाँ गया नरेंद्र मोदी जवाब दे कि किसान का वो आय डबल करने वाला था नरेंद्र मोदी जवाब दे कि एमएसपी अभी तक किसान का फिक्स क्यों नहीं हुआ है नरेंद्र मोदी जवाब दे उसने कहा था महिला की सुरक्षा पर करेंगे महिला की सुरक्षा क्यों नहीं हुई नरेंद्र नरेंद्र मोदी जवाब दे कि महंगाई को हम रोकेंगे उसमें पेट्रोल डीजल घर के अंदर घरेलू गैस ममता बनर्जी चावल देती है फ्री में लोगों को बनाने के लिए और नीचे मोदी का गैस होता है बारह का दीदी यही देखते हुए कि महंगाई मोदी इतना बढ़ा दिया है लक्ष्मी भंडार में वो पाँच सौ का हजार हजार का बारह सौ की क्योंकि तो दीदी को मालूम है अगर घर में माँ खुश है प्रसन्न है तो पूरा परिवार प्रसन्न है मोदी जवाब दें इन प्रश्नों का मिथुन चक्रवर्ती से भी कह दीजिए और वो जो महिषासुर मेदिनापुर से आया है जो महिलाओं का अपमान करता है जिसने बोला कि दुर्गा माँ का माँ बाप कौन है उसको पता होना चाहिए कि दुर्गा माँ का अवतार हुआ था खाली में दुर्गा माँ का अवतार हुआ था महिषासुर को मारने के लिए काली माँ का अवतार हुआ था रक्त बीज और चंडमुंड को मारने के लिए तो देवी का अवतार होता है उस आदमी को मालूम नहीं बंगाल में लोगों को भद्र मानुष कहा जाता है वो इससे बड़ा अभद्र आदमी बंगाल में कोई पैदा नहीं हुआ वो बोलता है सुवर का चर्बी है वो बोलता है बंगाल का लोग सुवर का चर्बी है बोला जो लक्ष्मी भंडार लेता है वो दरिद्र है जो उसको बोलता है दिलीप घोष वापस जाओ गो बैक गो बैक उसको बोलता है वो कुत्ता है बोलिए ये जबान इस्तेमाल करने वाला है ऐसा आदमी का समाज में कोई जरूरत नहीं है बीजेपी वाला इसको वहां से पैक करके मेदिनापुर से भेजा यहाँ का टीएमसी और यहाँ के जनगण मिल करके उसको उसी पैकिंग में वापस मेदिनापुर भेजे संदेश खली में संदेश खली में एन एस जी भेजा उसी लिए तो वहां की जंगी का कारखाना बनाया किसके लिए मैंने एनएसजी जी कमेंट भेजा ये तो आपको मालूम है कि मोदी का और अमित शाह का क्या प्रचार चलता है मणिपुर एक साल से जल रहा है हाँ। वहां पर हमारी बहनों को जिस तरीके से उनके साथ में बेटियों के साथ हो रहा है उसके बारे में मोदी एक बार बोला अमित शाह बोला नहीं। एक तरफ बोला कि हम सुरक्षा करेंगे बोला एक बार आज भी मणिपुर जल रहा है उन लोगों को डराया जा रहा है उसके बारे में बोलिए जवाब देगा यहां पर आकर दीदी को बदनाम करने का कोशिश करता है लेकिन का कुछ नहीं चलने वाला टाई टाई फिस हो जाएगा सब, कुछ नहीं चलेगा दीदी बयालीस का बयालीस सीट जीतेगी और जाकर दिल्ली के संघासन पर बैठेगी थैंक यू धन्यवाद